मिस्टर चंद्रदेव भाई, आपका फ़ोन बहुत ही देरों से बज रहा है। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी है आपसे। मिस्टर चंद्रदेव, प्लीज पिकअप द फोन। चंद्रदेव जी, कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। किसी ने आपको दिल से याद किया है। मिस्टर चंद्रदेव, प्लीज फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिकअप द कॉल।